वंदो गौरे गणपते शंकर और हनुमान, राम नाम प्रभाव से है सबका कल्याण। गुरुदेव के चरणों के रज मस्तक पे लगाऊं, शारदा माता की कृपा लेखनिका वर पाऊं। नमो नारायण दास जी विप्रण कुल श्रृंगार, पूज्य पिता की कृपा से उपजे शुद्ध विचार। वंदो गौरे गणपते वंदो संत समाज को, बंदो भगतन वेश, जिनकी संगत से हुए उल्टे सीधे लेख। आदि शक्ति के वंदना करके शीश निभाऊं, सब क्षति के पाठ की भाषा सरल बनाऊं। क्षमा करे विद्वान सब, जान मुझे अनजान, चरणों की रज चाहता बालक चमन दादान। घर घर दुर्गा पाठ का हो जाए प्रचार, आदि शक्ति की भक्ति से होगा बेड़ा पार। कल युग कपट कियो निज डेरा, कर्मों के वश कष्ट घनेरा, चिंता अग्न में निस दिन जरही, प्रभु का सिमरन कबू न करही। जे स्तुति लिखित के कारण, दुख नाशक और कष्ट निवारण, मारकंडे ऋषि करे बखाना, संत सुनै लावे निज ध्याना। सब रोचिचे नामक मनवंत्र में, सुरथ नामी राजा जग भर में। राज करत जब पड़ी लड़ाई, युद्ध में मरी सभी कटकाई। राजा प्राण लिए तब भागा, राजकोष परिवार त्यागा। सचवट बाटे सभी खजाना, राजन मर्म जय बन में जाना। सुनी खबर अति भयो उदासा, राजपाठ से हुआ निराशा। भटकत आयो एक वन माही, मेधा मुनि के आश्रम जाही। मेधा मुनि का आश्रम था कल्याण निवास, रहने लगा सुरथ वहाँ बन संतन का दास। एक दिन आया राजा को अपने राज का ध्यान, चुपके आश्रम से निकला पहुँचा वन में आन। मन में शोक अति उपजाए, निज नयनन से नीर बहाए। पुर ममता अति दुख लागा, अपने आप को जाने अभागा। मन में राजन करे विचारा, कर्मण वश पायो दुख भारा। रहे न नौकर आज्ञाकारी, गई राजधानी भी सारी। विदना मोहे वयो विपरीता, निस दिन रहूं विपन भयभीता। देव करोगे कबू सहाय, काटो मोरे विपदा सिर आई।
सोचत सोच रहो बुआला, आयो वैशिक ते ही काला। तिन राजन को कीन प्रणामा, वैश्य समाधि कयो निज नामा। राजा कहे समाधि से कारण दो बतलाए, दुखी हुए मन मलिन से क्यों उस वन में आए। आह भरे उस वैश्य ने बोला हो बेचैन, सुमिरन कर निज दुख का भर आए जल नैन। वैश्य कष्ट मन का कह डाला, पुत्रों ने है घर से निकाला। छीन लियो धन संपत्ति मेरी, मोरी जान विपत ने घेरी। घर से धक्के खा बने आया, नारी ने भी दगा कमाया। संबंधी सब जन सब त्यागे, दुख पावेंगे जीव अभागे। फिर भी मन में धीर न आवे, ममता वच हरदम कल पावे। मेरे रिश्तेदारों ने किया नीचों का काम, फिर भी उनके बिना ना आए मुझे आराम। सुरथ ने कहा मेरा भी ख्याल ऐसा, तुम्हारा हुआ ममतावश हाल जैसा। चले दोनों दुखिया मुनि आश्रम आए, चरण सिर निभाकर वचन जे सुनाए। ऋषि राज कर कृपा बतलाइएगा, हमें भेद जीवन का समझाइएगा। जिन्होंने हमारा निरादर किया है, हमें हर जगह ही बेआदर किया है। लिया छीन धन और सर्वस्व है जो, किया खाने तक से भी बेबस है जो। जे मन फिर भी क्यों उनको अपनाता है, उन्हीं के लिए क्यों जे घबराता है। हमारा जे मोह तो छुड़ा दीजिएगा, हमें अपने चरणों लगा लीजिएगा। बिनती उन कर मान कर मेधारी छी सुजान, उनके धीरज के लिए कहे जे आत्म ज्ञान। जे मोह ममता अति दुखदाई, सदा रहे जीवों में समाई। पशु पक्षी नर देव गंधर्वा, ममता वच पावे दुख सर्वा। गृह संबंधी पुत्र और नारी, सबने ममता झूठी डारी। यद्यपि झूठ मगर ना छूटे, इसी के कारण कर्म है फूटे। ममता वच चिड़ी चोक चुगावे, भूखी रहे बच्चों को खिलावे। ममता ने बांधे सब प्राणी, ब्राह्मण डूम जय राजा रानी। ममता ने जग को बोराया, हर प्राणी का ज्ञान भुलाया। ज्ञान बिना हर जीव दुखारी, आए सिर पर विपता भारी। तुमको ज्ञान यथार्थ नाही, तभी तो दुख मानो मन माही। पुत्र करे माँ बाप को लाख बार धिक्कार, मात पिता छोड़े नहीं फिर भी झूठा प्यार। जोग निंद्रा इसे तो ममता का है नाम, जीवों को कर रखा है इसी ने बेआराम। भगवान विष्णु की शक्ति जय,
भक्तों की खातिर भक्ति जय महामाया नाम धराया है, भगवती का रूप बनाया है। ज्ञानियों के मन को हरती है, प्राणियों को बेबस करती है। जय शक्ति मन भरमाती है, जय ममता में फंसाती है। जय जिस पर कृपा करती है, उसके दुखों को हरती है। जिसको देती वरदान है जय, उसका करती कल्याण है जय। यही विद्या कहलाती है, अविद्या भी बन जाती है। संसार को तारने वाली है, यही दुर्गा महाकाली है। संपूर्ण जग की मालिक है, जय कुल सृष्टि की पालिक है। ऋषि से पूछा राजा ने, कारण दो बतलाओ। भगवत के उत्पत्ति का वेद हमें समझाओ। मुनि मेधा बोले सुनो ध्यान से, मगन निंद्रा में विष्णु भगवान थे आराम से शेष पर शैया पे वो, असुर मधु कैटभ प्रगटे दो। श्रवण मैल से प्रभु की लेकर जन्म, लगे ब्रह्मा जी को वो करने खत्म। उन्हें देख ब्रह्मा जी घबरा गए, लकी निंद्रा प्रभु की तो चकरा गए। तभी मगन मन ब्रह्मा स्तुति करे, कि एक जोग निंद्रा को त्यागो हरे। कहा शक्ति निंद्रा तो बन भगवती, तू स्वाहा तू अम्बे तू सुख संपत्ति। तू सावित्री संध्या तू विश्वाधार, तू है उत्पत्ति पालन व संगार। तू तेरी रचना से ही ये संसार है, किसी ने न पाया तेरा पार है। गदा शंख चक्र पद्म हाथ ले, तू भक्तों का अपने सदा साथ दे। महामाया तब चरण ध्याऊं, तुमरे के पाय बेपद पाऊं। ब्रह्मा विष्णु शिव उपजाए, धारण विविध शरीर कर आए। तुमरे उस्तत की ना जाए, कोई ना पार तुम्हारा पाए। मधु कैटभ मोह मारने आए, तुम बिन शक्ति कौन बचाए। प्रभु के नेत्र से हट जाओ, शेष सैया से ने जगाओ। असुरों पर मोह ममता डालो, शरणागत को देवी बचा लो। सुन सुतते प्रगटी महामाया, प्रभु आँखों से निकली छाया। तामसी देवी नाम धराया, ब्रह्मा खातर प्रभु जगाया। जोग निंद्रा के हटते ही प्रभु योगाड़ नैन। मधु कैटभ को देख कर बोले क्रोधित बैन। ब्रह्मा मेरा अंश है, मार सके ना कोई। मुझसे भले जमाने को लड़ देखो तुम दोए। प्रभु गदा लेकर उठे, करने दैत्य संगार। पराक्रमी योद्धा लड़े, वर्ष वो 5000। तभी देवी महामाया ने दैत्यों के मन भरमाए। बलवानों के हृदय में दिया अभिमान जगाए। अभिमानी कहने लगे
सुन विष्णु धर ध्यान, युद्ध से हम प्रसन्न हैं, मांगो कुछ वरदान। प्रभु ते कौतक कर रहे, बोले इतना हो, मेरे हाथों से मरो, वचन मुझे जे दो। वचन बाध्य वे राक्षस, जल को देखे अपार, काल से बचने के लिए कहते शब्द उचार। जल ही जल चहुँ ओर है, ब्रह्मा कमल विराज, मारना चाहते हो हमें तो सुनिए महाराज। वध के जो उस जगह पे जल न जहाँ दिखाए, प्रभु ने इतना सुनते ही जांघ पे लिए लिटाए। चक्र सुदर्शन से दिए दोनों के सिर काट, खुले नैन रहे दोनों के देखत प्रभु की बाट। ब्रह्मा जी की स्तुति सुन प्रगटी महामाया, पाठ पढ़े जो प्रेम से उसकी करे सहाय। शक्ति के प्रभाव का पहला जे अध्याय, चमन पाठ कारण लिखा सहज शब्द बनाए। श्रद्धा भक्ति से करो शक्ति का गुणगान, रिद्धि सिद्धि नवनिधि दे करे दाती कल्याण। करे दाती कल्याण, करे दाती कल्याण, करे दाती कल्याण। ओम द्वितीय अध्याय दुर्गा पाठ का दूसरा, शुरू करूँ अध्याय। जिसके सुनने पढ़ने से सब संकट मिट जाए। मेधा ऋषि बोले तबे सुनो राजर धन ध्यान। भगवती देवी की कथा करे सबका कल्याण। देवासुर भयो युद्ध अपारा, महिषासुर दैतन सरदारा। जोधा भले इंद्र से भिड़ियो, लड़ियो वर्ष शतरंत न फिरियो। देव सेना तब भागी भाई, महिषासुर इंद्रासन पाई। देव ब्रह्मा सब करे पुकारा, असुर राज लियो छीन हमारा। ब्रह्मा देवन संग पधारे, आए विष्णु शंकर द्वारे। कहे कथा बर नैनन नीरा, प्रभु देते असुर बहु पीरा। सुन शंकर विष्णु अकुलाए, भवे तनी मन क्रोध बढ़ाए। नैन भय त्रय देव के लाला, मुख ते निकले तेज विशाला। तब त्रय देव के अंगों से निकला तेज अपार। जिनकी ज्वाला से हुआ उज्ज्वल सब संसार। सभी तेज एक जा मिल जाए, अतुल तेज बल पर लखाए। ताहि तेज सुप्रगटे नारी, देख देव सब भयो सुखारी। शिव के तेज ने मुख उपजायो, धर्म तेज ने केश बनायो। विष्णु तेज से बनी बुझाएं, कुंज में चंदा तेज समाए। नास का तेज कुबेर बनाए, अग्नि तेज त्रय नेत्र समाए। ब्रह्मा तेज प्रकाश फैलाए, रवि तेज ने हाथ बनाए। तेज प्रजापति दांत उपजाए, श्रवण तेज वायु से पाए। सब देवन जब तेज मिलाया, शिवा ने दुर्गा नाम धराया। अट्टहास कर गरजे,
जब दुर्गा याद भवानी, सब देवन ने शक्ति जय माता करके मानी। शंभु ने त्रिशूल चक्र, विष्णु ने दीना, अग्नि से शक्ति और शंख वरुण से लीना। धनुष बाण तरकछ वायु ने भेंट चढ़ाया, सागर ने रत्नों का माँ को हार पहनाया। सूरज ने सब रोम किए रोशन माता के, वज्र दिया इंद्र ने हाथ में जगदाता के। ऐरावत ने गले की घंटी ही दे डारे, सिंह माला ने देना करने को सवारे। काल ने अपना खड्ग दिया फिर शेष निभाए, ब्रह्मा जी ने दिया कमंडल भेंट चढ़ाए। विश्वकर्मा ने अद्भुत एक प्रसादे दीना, शेषनाग ने शतर माता के बेटा कीना। वस्त्र भूषण नाना भांति देवन पहनाए, रतन जड़त मैया के सिर पर मुकुट सुहाए। आदि भवानी ने सुनी देवन विनय पुकार, असुरों के संगार को हुई सिंह असवार। रणचंडी ज्वाला बनी हाथ लिए हथियार, सब देवों ने मिल तभी कीनी जय जयकार। चढ़े सिंह चढ़ दुर्गा भवानी, देव सेना को साथ लिए। सब हथियार सजाए रन के अति भयानक रूप किए। महिषासुर राक्षस ने जब जे समाचार उनका पाया, लेकर असुरों की सेना जल्दी रणभूमि में आया। दोनों दल जब हुए सामने रणभूमि में लड़ने लगे, क्रोधित हो रणचंडी चले लाशों पर लाशें पड़ने लगे। भगवती का जय रूप देख असुरों के दिल थे कांप रहे। लड़ने से घबराते थे, कुछ भाग गए कुछ हाँफ रहे। असुरों के साथ करोड़ों हाथी घोड़े सेना में आए। देख दल में शासुर क्या व्याकुल हो देवता घबराए। रणचंडी ने दशो दिशाओं में वो हाथ फैलाए थे। युद्ध भूमि में लाखों दैत्यों के सिर काट गिराए थे। देवी सेना भाग उठी, रह गई अकेली दुर्गा ही। महिषासुर सेना के सहत ललकारता आगे बढ़ा तबे। उस दुर्गा अष्टभुजी माँ ने रणभूमि में लंबे श्वास लिए। श्वास श्वास में अंबाजी ने लाखों ही गण प्रकट किए। बलशाली गण बड़े वो आगे, सजे सभी हथियारों से। गूंज उठाया आकाश तभी माता के जय जयकारों से। पृथ्वी पर असुरों के लहू के लाल नदी वह बहते थे। बच नहीं सकता दैत्य कोई, ललकार के देवी कहते थे। लकड़े के ढेरों को अग्नि जैसे भस्म बनाती है, वैसे ही शक्ति की शक्ति दैत्य मिटाती जाती है। सिंह चढ़ी दुर्गा ने पल में दैत्यों का संहार किया। पुष्प देवों ने बरसाए माता का जय जयकार किया। चमन जो श्रद्धा प्रेम से दुर्गा पाठ को पढ़ता जाएगा, दुखों से वो रहेगा बचता, मनवांछित फल पाएगा। वह समाप्त दूसरा दुर्गा पाठ अध्याय। चमन भवानी की दया, सुख संपत्ति घर आए। सुख संपत्ति घर आए। सुख संपत्ति घर आए।
तृतीय अध्याय। चक्षुर ने निज सेना का सुना जबे संघार, क्रोधित होकर लड़ने को आप हुआ तैयार। ऋषि मेधा ने राजा पे फिर कहा, सुनो तृतीय अध्याय की अब कथा। महाजोधा चक्षुर था अभिमान में, गरजता हुआ आया मैदान में। वह सेनापति असुरों का वीर था, चलाता महाशक्ति पर तीर था। मगर दुर्गा ने तीर काटे तबे, कई तीर देवे चलाए तभी। जब तीर तीरों से टकराते थे, तो दिलचूर वीरों के घबराते थे। तबे शक्ति ने अपनी शक्ति चला, वैसथ असुर का टुकड़े टुकड़े किया। असुर देख बलमा का घबरा गया, खड्ग हाथ ले लड़ने को आ गया। किया वार गर्दन पे तब चेर के, बड़े वेग से खड्ग मारे तभी। भुजा शक्ति पर मारा तलवार को, वह तलवार टुकड़े गए लाख हो। असुर ने चलाए जो त्रिशूल भी, लगे माता के तन को वह फूल से। लगा कांपने देख देवी का बल, मगर क्रोध से चैन पाया न पल। असुर हाथे पर माता ते शेर पर, लाए मौत थी दैत्य को घेर कर। कुशल सिंह हाथी पे ही जा चढ़ा, वह माता का सिंह दैत्य से जा लड़ा। जबे लड़ते लड़ते गिरे पृथ्वी पर, बड़ी भद्र काले तबे क्रोध कर। असुर दल का सेनापति मार कर, चले काली के रूप को धार कर। गरजती खड्ग को चलाती हुई, वह दुष्टों के दल को मिटाते हुए। पवन रूप हलचल मचाते हुए, असुर दल जमी पर सुलाते हुए। लहू के वह नदियाँ बहाते हुए, नए रूप अपने दिखाते हुए। महाकाली ने असुरों की जब सेना दी मार, महिषासुर आया तभी रूप भैंसे का धार। गरज उसके सुनकर लगे भागने गन, कई भक्तों को असुरों ने संघारा। कुरों से दबा कर कई पीस डाले, लपेट अपनी पूंछ में कईयों को मारा। जमी आसमां को गरज से हिलाया, पहाड़ों को सींगों से उसने उखाड़ा। श्वासों से बेहोश लाखों ही कीने, लगे करने देवी के गण हाहाकारा। विकल अपनी सेना को दुर्गा ने देखा, चढ़ी सिंह पर मारे किलकारे आई। लिए शंख चक्र गदा पद्म हाथों, व त्रिशूल फरसाले तलवार आए। कि आरोप शक्ति ने चंडे का धारण, व दैत्यों का करने ते संघार आए। लिया बांध भैंसे को निज पाश में झट, असुर ने वो भैंसे की देह पलटाए। बना शेर सन्मुख लगा गर्जने वो, तो चंडी ने हाथों में फरसा उठाया।
लगे काटने दैत्य को इसके सिर को दुर्गा, तो तज सिंह का रूप वो नर बन के आया। जो नर रूप की माँ ने गर्दन उड़ाई, तो गज रूप धारण किया बिल बिलाया। लगा खींचने शेर को सुंड से जब, तो दुर्गा ने सुंड को काट गिराया। कपट माया कर दैत्य ने रूप बदला, लगा भैंसा बन के वो उपद्रव मचाने। तभी क्रोध तो कर जगत मात चंडी, लगी नेत्रों से मायग्नि बरसाने। दमकते हुए मुख से प्रगटी ज्वाला, लगे अब ससुरों को ठिकाने लगाने। उछल भैंस की पीठ पे जा चढ़े वो, लगे पाँव से उसकी देह को दबाने। दिया काट सर भैंस का खड्ग से दब, तो आधा ही तने असुर का बार आया। तो त्रिशूल जगदम्बे ने हाथ लेकर, महादुष्ट का शीस धड़ से उड़ाया। चले क्रोध से मैया ललकारती तब, किया बल में दैत्यों का सारा सफाया। चमन पुष्प देवों ने मिलकर गिराए, अप्सराओं व गंधर्वों ने राग गाया। तृतीय अध्याय में है महिषासुर संहार। चमन पड़े जो प्रेम से, मिटते कष्ट अपार। चमन पड़े जो प्रेम से, मिटते कष्ट अपार। ओम चतुर्थ अध्याय। आदिशक्ति ने जब किया महिषासुर का नाश, सभी देवता आ गए तब माता के पास। मुख प्रसन्न से माता के चरणों में शीस झुकाए, करने लगे वह स्तुति मीठे बैन सुनाए। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं, तेरे जयकार मनाते हैं। जय जय अम्बे जय जगदम्बे, जय दुर्गे आद भवानी की, जय जय शक्ति महारानी की, जय अभ्यदान वरदानी की, जय अष्टभुजी कल्याणी के। तुम महातेज शक्तिशाली, तुम ही हो अद्भुत बलवाले। तू रंचंडे तो महाकाले, तू दासों की हो रखवाले। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। तुम दुर्गा बनकर तारती हो, चंडी बन दुष्ट संगारती हो। काली रन में ललकारती हो, शक्ति तुम बिगड़ी संवारते हो। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। हर दिल में वास तुम्हारा है, तेरा ही जगत पसारा है। तुमने ही अपनी शक्ति से बलवान दैत्य को मारा है। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। ब्रह्मा विष्णु महादेव बड़े, तेरे दर पर कर जोड़ खड़े। वर पाने को चरणों में पड़े, शक्ति पा जा दैत्यों से लड़े। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। हर विद्या का है ज्ञान तुझे, अपनी शक्ति पर मान तुझे। हर एक की है पहचान तुझे, हर दास कमाता ध्यान तुझे। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। ब्रह्मा जब दर पर आते हैं, वेदों का पाठ सुनाते हैं।
विष्णु जी चवर झुलाते हैं, शिव शंभु नाद बजाते हैं। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। तू भद्रकाली है कहलाए, तू पार्वती बन कर आई, दुनिया के पालन करने को तू आदि शक्ति है महामाई। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। भूखों को अन्न खिलाए तू, भक्तों के कष्ट मिटाए तू दयावान दाते मेरे, हर मन की आस पुजाए तू। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। निर्धन के तू भंडार भरे, तू पतितों का उद्धार करे, तू अपनी भक्ति दे करके भवसागर से बेपार करे। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। है त्रैलोकी में वास तेरा, हर जीव है मैया दास तेरा। गुण गाता जमी आकाश तेरा, हमको भी है विश्वास तेरा। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। दुनिया के कष्ट मिटा माता, हर एक की आस पूजा माता। हम और नहीं कुछ चाहते हैं, बस अपना दास बना माता। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। तू दया करे तो मान भी हो, दुनिया की कुछ पहचान भी हो, भक्ति से पैदा ज्ञान भी हो। तू कृपा करे कल्याण भी हो, हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। देवों ने प्रेम पुकार करी, माँ अम्बे झट प्रसन्न हुई, दर्शन देकर जग की जननी तब मधुर वाणी से कहने लगे, मांगो वरदान जो मन भाए। देवों ने कहा तब हर्षाए, जब भी हम प्रेम से याद करें, माँ दर्शन देना दिखलाए। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। तब भद्रकाली जय बोल उठे, तुम करोगे याद मुझे जब ही, मैं संकट दूर करूं तब ही। इतना कह कर अंतर ध्यान हुए, तब चमन खुशी हो सबने कहा, जय जगतारणी भवानी माँ। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। वेदों ने पार न पाया है, कैसी शक्ति महामाया है। लिखते लिखते जय दुर्गा पाठ, मेरा भी मन हर्षाया है। नादान दास पे दया करो, शारदा माता सिर हाथ धरो। जो पाठ प्रेम से पढ़ जाए, मुँह मांगा माता वर पाए। सुख संपत्ति उसके घर आए, हर समय तुम्हारे गुण गाए। उसके दुख दर्द मिटा देना, दर्शन अपना दिखला देना। हम तेरे ही गुण गाते हैं, चरणों में शीस झुकाते हैं। जयकार स्तोत्र जय पढ़े, जो मन चितलाए। भगवती माता उसके सब देगी कष्ट मिटाए। माता के मंदिर में जा 7 बार पढ़े जो, शक्ति के वरदान से सिद्ध कामना हो। चमन निरंतर जो पढ़े पाठे कही बार, सदा भवानी सुख दे भरती रहे भंडार। इस स्तोत्र को प्रेम से जो भी पढ़े सुनाए, हर संकट में भगवती होवे आन सहाय। माने जत सुख संपत्ति मिले सदा भरपूर, दुर्गा पाठ से कभी ना रहेगी मैया दूर।
दास की रक्षाई सदा करो जगत महारानी। जगदम्बे महाकालिका चंडी आद भवानी, चंडी आद भवानी। ओम पंचम अध्याय। ऋषिराज कहने लगे, सुन राजन मन लाए, दुर्गा पाठ का कहता हूँ पांचवा मैं अध्याय। एक समय शुंभ निशुंभ दो दैत्य हुए बलवान, जिनके भय से कांपता था सारा जहान। इंद्र आदि को जीत कर लिया सिंहासन शीन, खोकर ताज और तख्त को हुए देवता देन। देवलोक को छोड़कर भागे जान बचाए, जंगल जंगल फिर रहे संकट से घबराए। तभी याद आया उन्हें देवी का वरदान, याद करोगे जब मुझे करूँगी मैं कल्याण। तभी देवताओं ने उस्तत करी, खड़े हो गए हाथ जोड़े। तभी लगे कहने मैया उपकार कर, तू जल्दी आ दैत्यों का संगार कर। प्रकृति महादेवी भद्रा है तू ही गौरी धात्री व रुद्रा है तू है चंद्र रूपा तो सुखदायिनी। तू लक्ष्मी सिद्धि है सिंहवाहिनी, है बेअंत रूप और कई नाम है। तेरा नाम जपते सुबह शाम है। तू भक्तों की कीर्ति तू सत्कार है, तू विष्णु की माया तो संसार है। तू ही अपने दासों के रखवार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू हर प्राणी में चेतनाधार है, तू ही बुद्धिमान तू ही अहंकार है। तू ही निंद्रा बन देती दीदार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही छाया बन के है छाई हुई, शुद्धारूप सब में समाये हुई। तेरी शक्ति का सब में विस्तार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है तृष्णा तू ही तू क्षमा रूप है। जे जोते तुम्हारा ही सब रूप है, तेरी लज्जा से जग शर्मसार है। तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शांति बन के जय धीरज धरावे, तू ही श्रद्धा बन के जय भक्ति बढ़ावे। तू ही कांति तू ही चमत्कार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही लक्ष्मी बन के भंडार भरती, तू ही वृद्धि बन के है कल्याण करती। तेरा स्मृति रूप माँ अवतार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही तुष्टि बरनी तन में विख्यात है, तू हर प्राणी की तात और मात है। दयाबन समाए तो दातार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है।
तू ही भ्रांति भरम माँ उपजा रहे, अधिष्ठात्री तू ही माँ कहला रहे। तू चेतन निराकार साकार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है। तू ही शक्ति है ज्वाला प्रचंड है, तुझे पूजता सारा ब्रह्मांड है। तू ही रिद्धि सिद्धि की भंडार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है। मुझे ऐसा भक्ति का वरदान दो, चमन का बे उद्धार कल्याण हो। तू दुखियों या नाथों की गमखार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है। नमस्कार स्तोत्र को जो भी पढ़े पढ़ाए, भवानी सभी कष्ट उसके हरे मजा। चमन हर जगह वह मददगार है, तुझे माँ करोड़ों नमस्कार है। नमस्कार है माँ नमस्कार है। राजा से बोले ऋषि सुन देवन की पुकार, जगदम्बे आई वहाँ रूप पार्वती धार। गंगा जल में जब किया भगवती ने स्नान, देवों से कहने लगी किसका करते हो ध्यान। इतना ही कहते शिवा हुए प्रकट तत्काल, पार्वती के अंश से धारा रूप विशाल। शिवा ने कहा मुझको है ध्यान रहे, जे सब स्तुति मेरे ही गा रहे। है शुंभ और निशुंभ के डराए हुए, शरण में हमारे हैं आए हुए। शिवाय अंश से बन गए अंबिका, जो बाके रहे वह बनी कालिका। दरे शैल पुत्री ने जो नो ही रूप, बनी एक सुंदर बनी एक करूप। महाकाली जग में विचरने लगे, और अम्बे हिमालय पे रहने लगे। तबे चांडे और मुंडे आए वहाँ, विचरते पहाड़ों में अम्बे जहाँ। अति रूप सुंदर न देखा गया, निरख रूप मोह दिल में पैदा हुआ। कहा जाके फिर शुंभ महाराज जी, कि देखे है एक सुंदरी आज है। चढ़ी सिंह पर सैर करती हुई, वह हर मन में ममता को भरते हुए। चलो आंखों से देख लो भाल लो, रतन है त्रैलोकी का संभाल लो। सभी सुख चाहे घर में मौजूद हैं, मगर सुंदरी बिन वो बेसूद हैं। वह बलवान राजा है किस काम का, न पाया जो साथी जे आराम का। करो उससे शादी तो जानेंगे हम, महलों में लाओ तो मानेंगे हम। जय सुनकर वचन शुंभ का दिल बढ़ा, माँ असुर सुग्रीव से यूं कहा। जाओ देवी से जाके जल्दी कहो, कि पत्नी बनो महलों में आ रहो। तभी दूत प्रणाम करके चला, हिमालय पे जा भगवती से कहा। मुझे भेजा है असुर महाराज ने, अति जोधा दुनिया के सरताज ने।
वह कहता है दुनिया का मालिक हूँ मैं, इस त्रैलोकी का प्रतिपालक हूँ मैं। रतन है सभी मेरे अधिकार में, मैं ही शक्तिशाली हूँ संसार में। सभी देवता सर झुकाए मुझे, सभी विपदा अपनी सुनाए मुझे। अति सुंदर तुम स्तरे रत्न हो, तो क्यों नष्ट करते सुंदरताई को। बनो मेरे रानी तो सुख पाओगे, न भटकोगे वन में न दुख पाओगे। जवानी में जीना वो किस काम का, मिलाना विषय सुख जो आराम का। जो पत्नी बनोगी तो अपनाऊंगा, मैं जान अपनी कुर्बान कर जाऊंगा। दूत की बातों पर दिया देवी ने ना ध्यान, कहा डांट कर सुन अरे मूर्ख खोल के कान। सुना मैंने वो दैत्य बलवान है, वो दुनिया में शाहजोर धनवान है। सभी देवता उससे हारे हुए, छुपे फिरते हैं डर के मारे हुए। जे माना के रत्नों का मालिक है वो, सुना जे भी सृष्टि का पालक है वो। मगर मैंने भी एक प्रण ठाना है, तभी ना असुर का हुक्म माना है। जिसे जग में बलवान पाऊंगी मैं, उसे कंते अपना बनाऊंगी मैं। जो है शुंभ ताकत के अभिमान में, तो भेजो उसे आए मैदान में। कहा दूत ने सुंदरे ना कर जूं अभिमान, शुंभ निशुंभ है दोनों ही जो दायते बलवान। उनसे लड़कर आज तक जीत सका ना कोई, तू झूठे अभिमान में काहे जीवन कोय। अम्बा बोली दूध से बंद करो उपदेश, जाओ शुंभ निशुंभ को दो मेरा संदेश। चमन कहे दैत्य जो वे फिर कहना आए, युद्ध की प्रतिज्ञा मेरी देना सब समझाए। युद्ध की प्रतिज्ञा मेरी देना सब समझाए। ओम छठा अध्याय नवदुर्गा के पाठ का छठा है जे अध्याय, जिसके पढ़ने सुनने से जीव मुक्त हो जाए। ऋषि राज कहने लगे सुन राजन मन लाए, दूत ने आकर शुंभ को दिया हाल बतलाए। सुनकर सब वृतांत को हुआ क्रोध से लाल, धूमर लोचन सेनापति बुला लिए तत्काल। आज्ञा दे उस असुर को सेना लेकर जाओ, केशों से तुम पकड़ कर उस देवी को लाओ। पाकर आज्ञा शुंभ के चला दैत्य बलवान, सेना 60,000 ले जल्दी पहुँचायान। देखा हिमालय शिखर पर बैठी जगते आधार, क्रोध में तब सेनापति बोला जूं ललकार। चलो खुशी से आप ही मम स्वामी के पास, नहीं तो गौरव का तेरे
कर दूंगा मैं नाश। सुने भवानी ने वचन, बोली तज अभिमान, देखूं तो सेनापति कितना है बलवान। मैं अबला तब हाथ से कैसे जान बचाऊं, बिना युद्ध पर किस तरह साथ तुम्हारे जाऊं। लड़ने को आगे बढ़ा सुनकर वचन दलेर, दुर्गा ने हुंकार से किया भस्म का ढेर। सेना तब आगे बढ़ी, चले तीर पर तीर, कट कट कर गिरने लगे सिर से जुदा शरीर। माने देखे बानों के वो वर्षा बरसाई, दैत्य की सेना तभी गिरी भूमि पे आए। सिंह ने बेकर गर्जना लाखों दिए संघार, सीने दैत्यों के दिए निज पंजों से फाड़। लाशों के थे लग रहे रणभूमि में ढेर, चाहूं तरफा फिर रहा था जगदम्बा का शेर। धूम्र लोचन और सेना के मरने का सुने हाल, दैत्य राज की क्रोध से हो गई आंखें लाल। चांड मुंड तब दैत्यों से बोला झूललकार, सेना लेकर साथ तुम जाओ हो होशियार। मारो जाकर सिंह को देवी लाओ साथ, जीती कर ना आए तो करना उसका घात। देखूंगा उस अम्बे को कितनी है बलवाली, जिसने मेरी सेना जे मार सभी है डाले। आज्ञा पाकर चुंब के चले दैत्य बलवीर, चमन इन्हें ले जा रहे मरने को तकदीर। चमन इन्हें ले जा रहे मरने को तकदीर। ओम सप्तम अध्याय। चांड मुंड चतुरंगनी सेना को ले साथ, अस्त्र शस्त्र ले देवी से चले करने दो हाथ। गए हिमालय पर जबे दर्शन सबने पाए, सिंह चढ़ी माँ अंबिका खड़ी वहाँ मुस्कुराए। लिए तिल तलवार दैत्य माता पे धाए, दुष्टों ने शस्त्र देवी पे कई बरसाए। क्रोध से अम्बा की आंखों में भरी जो लाली, निकली दुर्गा के मुख से तब ही महाकाली। खाल लपेटी चित्ते की गल मुंडन माला, लिए हाथ में खप्पर और एक खड्ग विशाला। लप लप करती लाल लाल जुबां मुंह से थी निकाली, अति भयानक रूप से फिरती थी महाकाली। अट्टहास कर गरजी तब दैत्यों में धाई, मार धाड़ करके कीनी असुरों की सफाई। पकड़ पकड़ बलवान दैत्य सब मुंह में डाले, पांवों नीचे पीस दिए लाखों मत वाले। रुंडों की माला में काली शीस परोए, कईयों ने तो प्राण ही डर के मारे खोए। चांड मुंड जय नाश देखे आगे बढ़े आए, महाकाली ने तब अपने कई रंग दिखाए। खड्ग से कई असुरों के टुकड़े कर दीने,
खप्पर भर भर लहू लगी दैत्यों का पीने। चांड मुंड का खड्ग से लीना शीश उतार, आ गई पास भवानी के मारे एक किलकार। कहा काली ने दुर्गा से किए दैत्य संहार, शुंभ ने शुंभ को अपने ही हाथों देना मार। तब अम्बे कहने लगी सुन काली मम बात, आज से चामुंडा तेरा नाम हुआ विख्यात। चांड मुंड को मार कर आई हो तुम आप, आज से घर घर होवेगा नाम तेरे का जाप। जो श्रद्धा विश्वास से सप्तम पढ़े अध्याय, महाकाली के कृपा से सब संकट मिट जाए। नव दुर्गा का पाठ जे चमन करे कल्याण, पढ़ने वाला पाएगा मुँह मांगा वरदान, मुँह मांगा वरदान, मुँह मांगा वरदान। ओम। काली ने जब कर दिया चंड मुंड का नाश, सुनकर सेना का मरण हुआ निशुंभ उदास। तभी क्रोध करके बढ़ाया पे आगे, इकट्ठे किए दैत्य जोरन से भागे। कुलों के कुले असुरों की ली बुलाई, दिया हुक्म अपना उन्हें तब सुनाए। चलो युद्ध भूमि में सेना सजा के, फिरो देवियों का निशा तुम मिटा के। अदा युद्ध और शुंभ थे दैत्य जोधा, भरा उनके दिल में भयंकर क्रोधा। असुर रक्त बीज को ले साथ धाए, चले काल के मुंह में सेना सजाए। मुनि बोले राजा वह शुंभ अभिमानी, चलाया आप भी हाथ में धनुष तानी। जो देवी ने देखा नई सेना आई, धनुष की तभी डोरे माने चढ़ाए। वैटंकार सुन गूंजाया आकाश सारा, महाकाली ने साथ किलकार मारा। किया सिंह ने भी शब्द फिर भयंकर, आए देवता ब्रह्मा विष्णु व शंकर। हर एक अंश से रूप देवी ने धारा, व निज नाम से नाम उनका पुकारा। बनी ब्रह्मा के अंश से देवी ब्रह्माणी, चढ़ी हंस माला कमंडल निशानी। चढ़े बैल त्रिशूल हाथों में लाए, शिवा शक्ति शंकर के जग में कहलाए। वह अम्बा बनी स्वामी कार्तिक की अंशी, चढ़ी गरुड़ आए थे जो विष्णु वंशी। वाराह अंश से रूप वाराही आए, व नरसिंह से नारसिंह ही कहलाए। ऐरावत चढ़े इंद्र की शक्ति आई, महादेव दी तब जे आज्ञा सुनाए। सभी मिलके दैत्यों का संहार कर दो, सभी अपने अंशों का विस्तार कर दो। इतना कहते ही हुआ भारी शब्द अपार, प्रगटी देवी चंडिका रूप भयानक धार। घोर शब्द से गर्ज कर कहा शंकर से जाओ, बनो दूत संदेश जे दैत्य को पहुँचाओ। जीवत रहना चाहते हैं
तो जा बसे पाताल। इंद्र को त्रैलोक का देवे राज्य संभाल। नहीं तो आए युद्ध में तज जीवन की आस। इनके रक्त से बुझेगी महाकाली के प्यास। शिव को दूत बनाने से शिव दूती हुआ नाम। इसे चंडी महामाया ने किया घोर संग्राम। दैत्य ने शिव शंभु की मानी एक न बात। चले युद्ध करने सभी लेकर सेना साथ। असुर सेना ने तभी ली सब शक्तियां घेर। चले तीर तलवार तब हुई युद्ध के छेड़। दैत्यों पर सब देवियां करने लगे प्रहार। क्षण भर में होने लगा असुर सेना संहार। दशों दिशाओं में मचा भयानक हाहाकार। नव दुर्गा का शाह रहा था वहाँ तेज अपार। सुन काले के गर्जना हुए व्याकुल वीर। चंडी ने त्रिशूल से दिए गले जे चीर। शिवदूती ने कर लिए भक्षण कई शरीर। अम्बा की तलवार ने कीने दैत्य अधीर। जय संग्राम देख गया दैत्य कीज। तभी युद्ध करने बड़ा रक्त बीज। गदा जाते ही मारी बलशाली ने चलाए कई बाण। तब काली ने लगे तीर सीने से वापस फिरे। रक्त बीज के रक्त कतरे गिरे। रुधिर दैत्य का जब जमी पर बहा। हुए प्रकट फिर दैत्य भी लाखा। फिर उनके रक्त कतरे जितने गिरे। उन्हीं से कई दैत्य पैदा हुए। जब बढ़ती हुई सेना देखे जभी तो घबरा गए देवता भी सभी। विकल हो गए जब सभी शक्तियाँ तो चंडी ने महाकालिका से कहा, करो अपनी जीवा का विस्तार तुम, फैलाओ जय मुँह अपना एक बार तुम। मेरे शस्त्रों से लहू जो गिरे वे धरती के बदले जो बाँ पड़ पड़े। लहू दैत्य का सब पिए जाओ तुम, जे लाशें भी भक्षण किए जाओ तुम। ना इसका जो गिरने लहू पाएगा तुम्हारा असुर निश्चय ही जाएगा। इतना सुनकर महाकाली ने किया भयानक वेश, गर्ज से घबरा कर हुआ व्याकुल दैत्य नरेश। रक्त बीज ने तब किया चंडी पर प्रहार, रोक लिया त्रिशूल से जगदम्बे ने वार। तभी क्रोध में चंडिका आगे आई, अपनी खड्ग से दैत्य के गर्दन काट गिराई। शीश गिरा तो लहू गिरा, चामुंडा गई पी। रक्त बीज के रक्त से सके न निश्चर जी। महाकाली मुंह खोल के धाई, दैत्य के रुद्र से प्यास बुझाई। धरती पे लहू गिरन न पाया, खप्पर भर पी गई महामाया। भयो नाश तब रक्त बीज का, नाचित प्रसन्न हो कालिका। असुर सेना सब दीन संहारे, युद्ध में भयो कोलाहल भारी। देवता गण तब अति हर्षाए, धर्यो शेष शक्ति पद पाए। कर जोड़े सब विनय सुनाए, महामाया के उस्तति गाए। चंडिका तब दीनो वरदाना, सब देवन का कियो कल्याणा।
खुशी से नृत्य किया शक्ति ने, वरज चमन दिया शक्ति ने। जो जे पाठ पढ़े जा सुनाए, मनवांछित फल मुझसे पाए। उसके शत्रु नाश करूंगी, पूरी उसकी आस करूंगी। माँ संपुत्र को मैं पालूंगी, सभी भंडारे भर डालूंगी। तीन काल है सत्य जे, शक्ति का वरदान। नव दुर्गा के पाठ से है सबका कल्याण। भक्ति मुक्ति का यही है भंडार। इसी के आसरे ए चमन हो भवसागर पार। नवरात्रों में जो पड़े देवी के मंदिर जाए, कहे मार्कंडे ऋषि मनवांछित फल पाए। वरदाते वरदायनी सबकी आस बुझाए। प्रेम सहित महामाया के जो भी स्तुति गाए। सिंह सवारी मैया के मन मंदिर जब आए। किसी भी संकट में पड़ा भक्त नहीं घबराए। किसी जगह बेशुद्ध हो पढ़े जा पाठ सुनाए। चमन भवानी की कृपा उस पर ही हो जाए। नव दुर्गा का पाठ जे 8वां जे अध्याय। निस्दिन पढ़े जो प्रेम से शत्रुनाश हो जाए। कहो जय जय महारानी की, जय दुर्गे अष्ट भवानी की। ओम नवम सिद्धिदात्री नवम अध्याय। राजा बोले ऋषे महिमा सुनी अपार। रक्त बीज को युद्ध में चंडी दिया संहार। कहो ऋषिवर अब मुझे शुंभ निशुंभ का हाल। जगदम्बे के हाथों से आया कैसे काल। ऋषिराज कहने लगे सुन राजन मन लाए। दुर्गा पाठ का कहता हूँ अब मैं नवम अध्याय। रक्त बीज को जब शक्ति ने रन में मारा। चला युद्ध करने निशुंभ ले कट के अपारा। चारों ओर से दैत्यों ने शक्ति को घेरा। चाह चढ़ा महाकाली को भी फिर क्रोध घनेरा। महापराक्रमी शुंभ लिए सेना को आया। गदा उठाकर महाचंडी को मारन धाया। देवी और दैत्यों के तीर लगे फिर चलने। बड़े बड़े बलवान लगे मिट्टी में मिलने। रण में लगी चमकने वो तीखी तलवारें। चारों तरफ लगी होने भयानक ललकारें। दैत्य लगा रणभूमि में माया दिखलाने। एक से लगाए नेक वह अपने रूप बनाने। चंडे काली अम्बा ने त्रिशूल चलाए। क्षण भर में वह जोधा सारे मार गिराए। शुंभ ने अपनी गदा गुमा देवी पर डाली। काली ने तीखी त्रिशूल से काट वह डाली। सिंह चढ़ी अम्बा ने कर पर ले दिखलाए। चंडी के खंडे ने हाहाकार मचाए। भर भर खबर दैत्यों का लहू पी गई काले। पृथ्वी और आकाश में शाही खून की लाले। अष्टभुजी ने शुंभ के सीने मारा भाला। दैत्य को मूर्छित करके उसे पृथ्वी पर डाला। क्या शुंभ गिरा तो चला निशुंभ भरा मन क्रोधा।
अट्टहास कर घर जावे बलशाली जोधा। अष्टभुजी ने दैत्य की मारा छाती तीर, हुआ प्रकट फिर दूसरा छाती से बलबीर। बड़ा वह दुर्गा के तरफ हाथ लिए हथियार, खड्ग लिए चंडी बड़ी किया दैत्य संघार। शिवदूती ने खा लिए सेना के सब वीर, कौमारे छोड़े तभी धनुष से लाखों तीर। ब्रह्माणी ने मंत्र पढ़ फेंका उन पर नीर, भस्म हुई सेना सभी देवन बांधा देर। सेना सहित निशुंभ का हुआ रण में संघार, त्रैलोकी में मच गया माँ का जय जयकार। चमन नवम अध्याय की कथा कहे सुख सार, पाठ मात्र से ही मिटे भीषण कष्ट अपार। पाठ मात्र से ही मिटे भीषण कष्ट अपार। बोलिए दुर्गा मैया की जय। ओम दसम अध्याय। ऋषिराज कहने लगे मारा गया निशुंभ, क्रोध भराय अभिमान से बोला भाई शुंभ। अरे चतुर दुर्गा तुझे लाज जरा न आए, करते हैं अभिमान तू बल औरों का पाए। जगताते बोले तबे दुष्ट तेरा अभिमान, मेरी शक्ति को भला सके कहा पहचान। मेरा ही त्रैलोक में है सारा विस्तार, मैंने ही उपजाया है ये सारा संसार। चंडे काले इंद्रे सब ही मेरा रूप, एक हूँ मैं ही अंबिका मेरे सभी स्वरूप। मैं ही अपने रूपों में एक जान हूँ, अकेले महाशक्ति बलवान हूँ। चढ़े सिंह पर दाते ललकारते, भयानक अति रूप ते दारते। बड़ा शुंभ आगे गरजता हुआ, गदा को घुमाता तरजता हुआ। तमाशा लगे देखने देवता, अकेला असुर राज था लड़ रहा। अकेले थे दुर्गा इधर लड़ रही, वह हर वार पर आगे थे बढ़ रहे। असुर ने चलाए हजारों ही तीर, जरा भी न हुई वह मैया अधीर। तभी शुंभ ने हाथ मुगदर उठाया, असुर माया कर दुर्गा पर वो चलाया। तो चक्कर से काटा भवानी ने वो, गिरा धरती पे हो के टुकड़े व दो। उड़ा शुंभ आकाश में आ गया, वह ऊपर से प्रहार करने लगा। तभी के भवानी ने ऊपर निगाह, तो मस्तक का नेत्र वहीं खुल गया। उड़ी ज्वाला उत्पन्न बनी चंडी वो, उड़ी वायु में देख पाखंडी को। फिर आकाश में युद्ध भयंकर हुआ, वहाँ चंडी से शुंभ लड़ता रहा। मारा रण चंडी ने तब थप्पड़े एक महान, हुआ मूर्छित धरती पे गिरा शुंभ बलवान। जल्दी उठकर हो खड़ा किया घोर संग्राम, दैत्य के उस पराक्रम से कांपे देव तमाम। बड़ा क्रोध में अपना मुंह खोल कर
गरज कर भयानक शब्द बोल कर लगा कहने कच्चा चबा जाऊंगा, निशान आज तेरा मिटा जाऊंगा। क्या सन्मुख मेरे तेरे औकात है, तरस करता हूँ नारे के जात है, मगर तूने सेना मिटाए मेरे, अगन क्रोध तूने बढ़ाए मेरे। मेरे हाथों से बचने ना पाओगे, मेरे पाँव के नीचे पिस जाओगे। जे कहता हुआ दैत्य आगे बढ़ा, भवानी को जे देख गुस्सा चढ़ा। चलाया वो त्रिशूल ललकार कर, गिरा कट के सिर दैत्य का धरती पर। किया दुष्ट असुरों का माने संहार, सभी देवताओं ने किया जय जयकार। खुशी से वो गंधर्व गाने लगे, नृत्य करके माँ को रिझाने लगे। चमन चरणों में सिर झुकाते रहे, जय वरदान मैया से पाते रहे। यही पाठ है 10वें अध्याय का, जो प्रीति से पढ़ श्रद्धा से गाएगा, वह जगदम्बे की भक्ति पा जाएगा। शरण में जो मैया किया जाएगा। आध भवानी की कृपा मनोकामना पाए, चमन जो दुर्गा पाठ को पढ़े सुने और गाए। कले काल विकराल में जो चाहो कल्याण, आद शक्ति जग जननी का करो प्रेम से ध्यान। श्री दुर्गा स्तुति का करो पाठ सदा दिन रैन, कृपा से आद भवानी की मिलेगा सच्चा चैन, मिलेगा सच्चा चैन। ओम 11वां अध्याय। ऋषिराज कहने लगे, सुने पृथ्वी नरेश, महाअसुर संगार से मिट गए सभी कलेश। इंद्र आदि सभी देवता टले मुसीबत जान, हाथ जोड़ कर अंबिका करने लगे गुणगान। तू रखवाले माँ शरणागत के करे, तू भक्तों के संकट भवानी हरे। तू विश्वेश्वरी बन के है पालती, शिवा बन के दुख सिर से है टालती। तू काली बचाए महाकाल से, तू चंडे करे रक्षा जंजाल से। तू ब्रह्माणी बन रोग देवे मिटा, तू तेजोमयी तेज देते बड़ा। तू माँ बन के करती हमें प्यार है, तू जगदम्बे बन भरते भंडार है। कृपा से तेरी मिलते आराम है, हे माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तू ते नेत्र वाले तो नारायणी, तू अम्बे महाकाली जगतारणी। गुणों से है पूरन मिटाते है दुख, तू दासों को अपने पहुँचाते है सुख। चढ़े हंस बीना बजाते है तू, तभी तो ब्रह्माणी कहलाते है तू। वाराही का रूप माँ तुमने बनाया, बनी वैष्णवी और सुदर्शन चलाया। तू नरसिंह बन दैत्य संगारती, तू ही वेदवाणी तो हे समृद्धि। कई रूप तेरे कई नाम हैं, हे माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तू ही लक्ष्मी शरदा लज्जा कहावे, तू ही काली बनी रूप चंडी बनावे। तू मेघा सरस्वती तू शक्ति निंद्रा, तू ही सर्वेश्वरी दुर्गा मात तू इंद्रा।
तू ही नैना देवे तू ही माजवाला, तू ही चिंतपूर्णी तू ही देवी बाला। चमक दामनी में है शक्ति तुम्हारी, तू ही पर्वतों वाले माता मैं तारी। तू ही अष्टभुजी माता दुर्गा भवानी, तेरी माया मैया किसी ने न जानी। तेरा नाम नव दुर्गा सुखधाम है, हे माता तुम्हें लाखों प्रणाम है। तुम्हारा ही यश वेदों ने गाया है, तुझे भक्तों ने भक्ति से पाया है। तेरा नाम लेने से टलते बलाएं, तेरा नाम दासों के संकट मिटाए। तू महामाया है पापों को हरने वाली, तू उद्धार पतितों का है करने वाली। स्तुति देवों की सुनी माता हुई कृपाल, हो प्रसन्न कहने लगी दाती दीन दयाल। सदा दासों का करते कल्याण हूँ, मैं खुश होके देते जय वरदान हूँ। जब ही पैदा होंगे असुर पृथ्वी पर, तभी उनको मारूंगी मैं आन कर। मैं दुष्टों के लहू का लगाऊंगी भोग, तभी रक्त दंता कहेंगे जे लोग। बिना गर्भ अवतार धारूंगी मैं, तो शताक्षी वर्ण निहारूंगी मैं। बिना वर्षा के अन्न उपजाऊंगी, अपार अपनी शक्ति में दिखलाऊंगी। हिमालय गुफा में मेरा वास होगा, ये संसार सारा मेरा दास होगा। मैं कल युग में लाखों फेरे रूप धारे, मेरी जोगनियाँ बनेंगे बीमारी। जो दुष्टों के रक्तों को पिया करेंगे, जय कर्मों का भुगतान किया करेंगे। चमन जो सच्चे प्रेम से शरण हमारी आए, उसके सारे कष्ट मैं दूंगी आप मिटाए। प्रेम से दुर्गा पाठ को करेगा जो प्राणी, उसकी रक्षा सदा ही करेंगे महारानी। बढ़ेगा 14 भवन में उस प्राणी का मान, चमन जो दुर्गा पाठ के शक्ति जाए जान। एकादश अध्याय में उस्तति देवन कीन, अष्टभुजी माँ दुर्गा ने सब विपता हर लीन। भाव सहित इसको पढ़ो जो चाहो कल्याण, मुँह मांगा देती चमन है दाते वरदान। है दाते वरदान, देती माँ वरदान। 12 अध्याय में है माँ का आशीर्वाद। सुनो राजा तुम मन लगा देवी देव संवाद। महालक्ष्मी बोले तभी करे जो मेरा ध्यान। निस दिन मेरे नामों का जो करता है गान। बाधाएं उसके सबे करती हूँ मैं दूर। उसके गृह सुख संपत्ति भरती हूँ भरपूर। अष्टमी नवमी चतुर्दशी करके काग्र चित्त मन क्रम वाणी से करे पाठ जो मेरा नित। उसके पाप व पापों से उत्पन्न हुए कलेश। दुख दरिद्रता सभी मैं करती दूर हमेश। प्रिय जनों से होगा ना उसका कभी वियोग। उसके हर एक काम में
दूंगी मैं सहयोग। शत्रु डाकू राजा और शस्त्र से बच जाए, जल में वह डूबे नहीं, ना ही अग्नि जलाए। भक्ति पूर्वक पाठ जो पढ़े जा सुने सुनाए, महामारी बीमारी का कष्ट न कोई आए। जिस घर में होता रहे मेरे पाठ का जाप, उस घर की रक्षा करूं मेट सभी संताप। ज्ञान चाहे अज्ञान से जपे जो मेरा नाम, हो प्रसन्न उस जीव के करूं मैं पूर्ण काम। नवरात्रों में जो पढ़े पाठ मेरा मन लाए, बिना जतन के ने सभी मनवांछित फल पाए। पुत्र पौत्र धन धाम से करूं उसे संपन्न, सरल भाषा का पाठ जो पढ़े लगा कर मन। बुरे स्वप्न ग्रह दशा से दूंगी उसे बचा, पढ़ेगा दुर्गा पाठ जो श्रद्धा प्रेम बढ़ा। भूत प्रेत पिशाचनी उसके निकट न आए, अपने दृढ़ विश्वास से पाठ जो मेरा गाए। ओम त्रयोदश अध्याय। ऋषिराज कहने लगे मन में अति हर्षाए, तुम्हें महात्म देविका मैंने दिया सुनाए। आद भवानी का बड़ा है जग में प्रभाव, तुम भी मिलकर वैश्य से देवी के गुण गाओ। शरण में पढ़ो तुम भी जगदम्बे की, करो श्रद्धा से भक्ति मायम्बे की। जमो ममता सारे मिटा देवेगी, सभी आस तुम्हारे पूजा देवेगी। तुझे ज्ञान भक्ति से भर देवेगी, तेरे काम पूरे जय कर देवेगी। सभी आसरे छोड़ गुण गायो, भवानी की ही शरण में आइयो। स्वर्ग मुक्ति भक्ति को पाओगे तुम, जो जगदम्बे को हे ध्याओगे तुम। चले राजा और वैश्य जे सुनकर सब उपदेश, आराधना करने लगे वन में सहे कलेश। मारकंडे बोले तभी सुरथ कियो तप घोर, राज तपस्या का मचा चाहूं और में शोर। नदी किनारे वैश्य ने डेरा लिया लगाए, पूजने लगे वो मिट्टी के प्रतिमा शक्ति बनाए। कुछ दिन खा फल फूल को किया तबे निराहार, पूजा करते ही दिए तीनों वर्ष गुजार। हवन कुंड में लहू को डाला काट शरीर, रहे शक्ति के ध्यान में होकर अति गंभीर। हुए चंडी प्रसन्न दर्शन दिखाया, महादुर्गा ने वचन मुँह से सुनाया। मैं प्रसन्न हूँ मांगो वरदान कोई, जो पाओगे मांगोगे पाओगे तुम मुझसे सोई। कहा राजा ने मुझको तो राज चाहिए, मुझे अपना वही तख्त ताज चाहिए। मुझे जीतने कोई शत्रु ना पाए, कोई वैरी माँ मेरे सन्मुख न आए। कहा वैश्य ने मुझको तो ज्ञान चाहिए, मुझे इस जन्म में ही कल्याण चाहिए।
जगदम्बे बोले तबे राजन भोगो राज, कुछ दिन ठहर के पहनोगे अपना ही तुम ताज। सूरज से लेकर जन्म स्वर्णिक होगा तब नाम, राज करोगे कल्प भर ए राजन सुखदाम। वैश्य तुम्हें मैं देती हूँ ज्ञान का वह भंडार, जिसके पाने से ही तुम होंगे भव से पार। इतना कहकर भगवती हो गई अंतर ध्यान, दोनों भक्तों का किया दाती ने कल्याण। नव दुर्गा के पाठ का 13वां अध्याय, जगदम्बे के कृपा से भाषा लिखा बनाए। माता के अद्भुत कथा चमन जो पढ़े पढ़ाए, सिंह वाहिनी दुर्गा से मनवांछित फल पाए। ब्रह्मा विष्णु शिव सभी धरे दाती का ध्यान, शक्ति से जे शक्ति का जे मांगे वरदान। अम्बे आद भवानी का जश गावे संसार, अष्टभुजी माय अम्ब के बरती सदा भंडार। दुर्गा सुतोए पढ़ने से पूजे सबकी आस, सब क्षति का टीका जो पढ़े मान विश्वास। अंग संग दाती फिरे रक्षा करे हमेश, दुर्गा स्तुते पढ़ने से मिटते चमन कलेश। दुर्गा स्तुते पढ़ने से मिटते चमन कलेश। बोलिए साचे दरबार की जय।